अस्सलाम वालेकुम। अगर मैं आपको एक ऐसा कैमरा बताऊं जिसका बेहतरीन रिजल्ट है, घूमने वाला और मुकम्मल वायरलेस कैमरा है, आसानी से इंस्टॉल हो जाता है और इंतहाई मुनासिब कीमत में है। जहां आपको 4 कैमरे लगाने पड़ते हैं, वहां सिर्फ ये एक ही कैमरा आपकी सारी रिक्वायरमेंट पूरी कर सकता है। मैं आपको इस वीडियो में इस कैमरे की ऐसी सेटिंग बताता हूं जो दुनिया के किसी भी वायरलेस कैमरे में हो सकती है। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक देखें और बिल्कुल भी स्किप ना करें, वरना हो सकता है आप कोई चीज मिस कर दें इसमें। अब बगैर वक्त जाया किए हम इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ जाते हैं। तो ये कैमरा है होम सिक्योरिटी कैमरा 364 के। आपके सामने ये बॉक्स है। ये इसमें वाईफाई है, ये इसका हॉटस्पॉट फीचर है और इसके अलावा इसका HD रिजल्ट है। इसके अलावा इसमें मेमोरी कार्ड की ऑप्शन है और इसके अलावा नाइट विजन है, वीडियो रिकॉर्डिंग की ऑप्शन मौजूद है। इसके अलावा इसके अंदर मोशन डिटेक्शन की ऑप्शन मौजूद है। अब मैं आपको इस कैमरे को ओपन करके दिखाता हूं, इसका बॉक्स ओपन करके दिखाता हूं। इसके अंदर जो चीज़ें मौजूद हैं उसमें आपको जो साथ मिलेगा, एक इसका चूड़ी वाला होल्डर होगा। लेकिन अगर आपके घर में भी चूड़ी वाला होल्डर लगा हुआ है तो आप उसको इसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा इसके अंदर 2 पेज हैं और एक रीसेट की है। एक इसके साथ इसका मैनुअल है जिसमें सारा तरीकाकार बताया गया है कि किस तरीके से कैमरे को आपने सेट करना होता है। और ये एक अदद कैमरा है। यहाँ पे एक रीसेट का सुराख है, इसके ज़रिए आप कैमरे की सेटिंग को रीसेट कर सकते हैं। SD कार्ड की ऑप्शन मौजूद है। इसके अंदर आप मेमोरी कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, माइक्रो SD कार्ड, यानी कोई भी ऐसा SD कार्ड जो आपके मोबाइल फ़ोन में इस्तेमाल हो सकता है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। बैक साइड पे ये इसका स्पीकर लगा हुआ है और ये इसका माइक की ऑप्शन है, यानी कि ये एक इंटरकॉम की तरह काम करता है। अगर आप इस कैमरे के एप्लीकेशन के जरिए कोई भी पैगाम भेजते हैं तो वो स्पीकर के जरिए लोगों तक पहुंच जाएगा और लोग चौकन्ना हो जाएंगे। तो अगर इस कैमरे के माइक के करीब कोई भी बोलेगा तो आपके मोबाइल फोन एप्लीकेशन पे उसकी आवाज आएगी। ये इसके इंफ्रारेड है और ये इसकी फ्लैश लाइट की ऑप्शन है। इंफ्रारेड का मतलब ये है कि इसमें नाइट विजन है। जो ही अंधेरा होगा इसके सेंसर ऑन हो जाएंगे और आपको मुकम्मल नाइट व्यू मिलेगा। और फ्लैश लाइट का मतलब ये है कि अगर आप नाइट में भी कलर्ड व्यू चाहते हैं तो फ्लैश लाइट की ऑप्शन आप खुद से ऑन करेंगे तो आपको अंधेरे में भी कलर्ड व्यू मिलेगा। सबसे पहले हम इस कैमरे को एक चूड़ी वाले होल्डर में लगाएंगे। ये कैमरा अपने माहौल को स्कैन करेगा और फिर इसमें से एक आवाज आएगी। सबसे पहले हम प्ले स्टोर में जाएंगे और प्ले स्टोर में हम एप्लीकेशन लिखेंगे V380 Pro। ये आपके सामने सबसे पहले ही एप्लीकेशन आ गई है, तो आप इस पर क्लिक करें और आप अपने मोबाइल फ़ोन में इसको इंस्टॉल करें। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम उसको ओपन करते हैं। ये कुछ टर्म एंड कंडीशन है, इसमें आपने आई हैव रीड एंड एग्री पे क्लिक करना है और ब्लू कलर का रेड एंड एग्रीड, इस पर आप एक दफ़ा क्लिक कर दें। उसके बाद ये ट्यूटोरियल है, आप इसको बेशक स्किप कर दें। अब उसके बाद आप इस पर ट्राई विदाउट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे, जो ऊपर है ये वाली जो ऑप्शन आ रही है। अब यहाँ पे रजिस्टर और कंटिन्यू आ रहा है, आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है इस वाली ऑप्शन पे। तो इसमें हम वाईफाई की ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे हमारे पास मुख्तलिफ वाईफाई आ रहे होंगे। एक वाईफाई आ रहा होगा जिसका नाम होगा MV और उसके आगे कुछ डिजिट्स होंगे, तो आपने इसको क्लिक करना है। यहाँ पे आपके कैमरे से भी एक आवाज़ आएगी, आपने कीप पे क्लिक करना है ये वाली ऑप्शन पे। उसके बाद आपने ऊपर से नीचे एक दफ़ा इसको ड्रैग करना है।
अब आपके सामने उसने बता दिया है कि उसको एक डिवाइस मिल गई है, आप ऐड डिवाइस पे क्लिक कर दें। तो ये अब आपका कैमरा इस वक्त लोकल हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो गया है। जैसे ही आप प्ले के बटन पे क्लिक करेंगे इस ऑप्शन पे, तो आपसे वो कहेगा ये एक पासवर्ड आप रख लें। कोई भी पासवर्ड रख सकते हैं, ये ज़रूरी है। सेट पासवर्ड पे क्लिक करें। ऊपर एडमिन को वैसे ही रहने दें। नीचे पासवर्ड में 2 जगह पे आपने एक ही पासवर्ड लिखना है। दोनों जगह पे मैंने एक पासवर्ड लिख दिया है। अब आप नीचे कन्फर्म का बटन पे क्लिक कर दें। अब आपके सामने ये कैमरा ऑन हो चुका है। जिस तरह मैं इस कैमरे को मूव कर रहा हूँ, उस तरह ये कैमरा मूव हो रहा है। ये आपके सामने देखें, लेफ़्ट राइट अप एंड डाउन्स। इस वक्त ये कैमरा अपने लोकल हॉटस्पॉट से कनेक्ट है। अगर आप इसको अपने घर के, ऑफिस के वाईफाई से कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसका ये तरीका है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, अब ये ऊपर जो आपके सामने 3 डॉट्स आ रहे हैं, ये वाले, आप इस पर क्लिक करें और सेटिंग के ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे आप नेटवर्क की, ये देखें तीसरी ऑप्शन आ रही है नेटवर्क की। तो आप नेटवर्क पे एक दफ़ा क्लिक करेंगे, नीचे आ रहा है वाईफाई स्टेशन मोड, आपने इस पर क्लिक करना है। ये आपने सेलेक्ट वाईफाई के ऑप्शन पे जाना है और आप अपने ऑफिस या घर के वाईफाई को आप इस पर कनेक्ट करें। अब आप उसके नीचे इस वाईफाई का पासवर्ड लिखें। जैसे ही आप इसको सेव करेंगे तो आपके कैमरे में से एक आवाज़ आएगी। थोड़ी देर के बाद वो लोकल हॉटस्पॉट से आपके वाईफाई पे स्विच हो जाएगा। अब आप इसके प्ले के बटन पे क्लिक करें। अभी आपके वाईफाई से कनेक्ट है। अब आप इसको दुनिया भर में कहीं पे भी जाके ऑनलाइन देख सकते हैं। मैं आपको इसके कुछ फंक्शंस के बारे में बताता हूँ। ये स्विच करेंगे तो अब ये आपके पास HD रिज़ल्ट आएगा और आप इसको जूम भी कर सकते हैं। ये 10x तक आपका कैमरा जूम होता है। इससे अगर आप कोई तस्वीर लेना चाहें तो स्नैपशॉट की ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आप जो इससे तस्वीर लेंगे वो आपके मोबाइल फ़ोन की गैलरी में सेव हो जाएगी। ये आपकी तस्वीर सेव हो गई है। इसके साथ ये वीडियो की ऑप्शन है, यानी अगर आप इस पर वीडियो रिकॉर्ड करना चाहें और आपके पास अभी मेमोरी कार्ड मौजूद नहीं है तो जो इससे रिकॉर्डिंग होगी वो भी आपके मोबाइल फ़ोन में मेमोरी में सेव होगी। पर फिर भी हम आपको रिकमेंड करते हैं कि आप इसमें मेमोरी कार्ड ज़रूर इस्तेमाल करें ताकि आपकी रिकॉर्डिंग इसमें सेव रहे। इसमें अगर आप कुछ भी बोलते हैं तो आप इस माइक स्पीक के बटन को दबाएंगे और इसको अलाउ करेंगे। अब अगर आपने सुनना है तो ऊपर ये वॉल्यूम का एक बटन है, आप इसको अलाउ करेंगे तो आपको आवाज़ आएगी। बोलेंगे तो आपके कैमरे में से आवाज़ आ रही है। अगर आपके कैमरे में से कोई बोलेगा तो आपको इस मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन से आवाज़ आएगी। हेलो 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 हेलो। इसके अलावा अगर हम इस मोर की ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पे हमारे पास मुख्तलिफ़ फ़ंक्शन है। जैसे कि हम इन्वर्जन पे क्लिक करते हैं तो आप अगर आपका इमेज उल्टा आ रहा है तो उसको वो सीधा कर देगा। ठीक है, इसी तरह इसको दोबारा से वो सीधा कर सकता है। इसमें लाइट की ऑप्शन मौजूद है। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें 3 ऑप्शन है, ऑन, ऑफ़ और ऑटो। ऑन पे क्लिक करेंगे तो ये लाइट आपके सामने ऑन हो जाएगी, ऑफ़ पे क्लिक करेंगे तो ऑफ़ हो जाएगी। और ऑटोमेटिक का मतलब ये होगा कि अगर आपके पास लाइट नहीं है तो ये ऑटोमेटिकली इस लाइट को ऑन कर देगा। अब मैं लाइट ऑफ़ कर रहा हूँ और मैं आपको इसका फंक्शन दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने इसको ऑटो पे किया। अगर आप ऑटो की ऑप्शन दबाएंगे तो आपको अंधेरे में भी कलर्ड व्यू नज़र आएगा। इसमें सबसे अच्छा फ़ीचर है मोशन ट्रैक का। इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको ऑन कर देते हैं, आपके कैमरे के सामने से जो भी गुजरेगा ये उसको ऑटोमेटिकली फ़ॉलो करेगा, यानी कि उसका पीछा करेगा। और इसमें रीप्ले की ऑप्शन मौजूद है। आप अगर इस पर क्लिक करें
तो ये वो ऑप्शन है कि जिसके लिए आपको अपने अकाउंट को पहले लॉगिन करना पड़ेगा और फिर उसके बाद आपको मेमोरी कार्ड इस्तेमाल करना पड़ेगा। मेमोरी कार्ड इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पे पिछले दिनों की रिकॉर्डिंग को आप इस पे देख सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक अलार्म का फंक्शन है। आप ये देख रहे हैं रेड कलर का साइन, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। इसको आप करेंगे तो ये ऑफ़ हो जाएगा। अब मैं आपको इसमें अलार्म की सेटिंग करके बताता हूँ। इन 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे, सेटिंग पे जाएंगे, अलार्म सेटिंग पे जाएंगे। यहाँ पे अलार्म को हम ऑन करेंगे। उसके बाद हमारे पास ये 3 ऑप्शन आएंगे। अलार्म पेड होगा, यानी कि सारा दिन बजता जाए, या कोई स्पेसिफिक टाइम दे रहे हैं रात के टाइम, या ख़ुद से कोई आप टाइम सेट करना चाह रहे हैं तो टाइम सेटिंग में जाएंगे। इसके बाद है अलार्म एरिया। अलार्म एरिया ज़रूरी है कि आप जिस एरिया को सेलेक्ट करेंगे, अगर उस एरिया में कोई भी चीज़ की मूवमेंट होती है तो ये अलार्म करेगा और आपके मोबाइल फ़ोन पे अगर आपका इंटरनेट कनेक्ट हुआ तो उस टाइम की तस्वीर भी आपको सेंड करेगा। अब जैसे ये एरिया है तो ये सारा एरिया इस वक्त सेलेक्ट हुआ हुआ है। अगर मैं इस एरिया को सेलेक्ट करता हूँ, अभी मैं इस अलार्म एरिया को सेव करता हूँ। जैसे ही इस एरिया में कोई मूवमेंट होगी तो ये अलार्म बजाएगा। अब ये अलार्म आपका ऑन है। ये देखें, इसके सामने से कोई चीज़ गुजरी है तो उसने अलार्म करना शुरू कर दिया है। हाँ जी, इस कैमरे के नाइट विज़न का आप देख सकते हैं, ये व्यू है, और मोबाइल फ़ोन के नाइट विज़न का आपका जो व्यू है उससे काफ़ी फ़र्क है। मोबाइल फ़ोन से आपको नज़र नहीं आता, जबकि इससे क्लियर आपको व्यू नज़र आता है। मैंने अपनी तरफ से मुकम्मल तफसील से इस कैमरे के बारे में आपको बता दिया है। फिर भी अगर आप कुछ भी पूछना चाहें तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हर आने वाले नए नोटिफिकेशन का पता लग सके। तो चलिए अब आपको इसके ओरिजिनल लाइव फुटेज दिखाते हैं।